आपकी मोटरसाइकिल इस तरह आवाज़ करती है तो पहले ये चेक करें और इसके बाद ये मसला कैसे ठीक करें। आप खुद भी ठीक करते हो बहुत आसानी से। इस केमिकल से अपनी मोटर बाइक की इस तरह आवाज़ बिल्कुल स्मूथ बनाएं। पहले ये ढक्कन खोलें और इसके बाद ये केमिकल लगाएं और अपनी मोटर बाइक की आवाज़ बिल्कुल स्मूथ बनाएं। दोस्तों मैं इस ढक्कन खुलवाऊँगा और आपको दिखाऊँगा। वीडियो को अंत तक देखिए और आप वीडियो पहली दफ़ा देखिए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। दोस्तों ये देखिए